Hello students, myself Monica. I welcome you all to the class of audio video systems. So let's start with the next topic of the unit audio systems. The topic is loudspeakers. So let's study about loudspeaker. As we all have heard about loudspeaker, loudspeaker is an important device present in any audio and video system, such as radios, televisions, public address systems. By definition, we can say a loudspeaker is an electroacoustic transducer, a device which converts an electrical audio signal into a corresponding sound or acoustic signal. And this acoustic signal will be the original signal, and this is the required signal which we get after necessary amplification and signal processing. So loudspeaker mere paas kaun sa device hai jo ke electrical input ko ek output mein convert karta hai aur wo output milti hai humko sound ki form mein. And this will be the original signal. And इसको क्या किया जाता है, इसको प्रोसेस करके, इसकी एम्प्लीफिकेशन करके हमें आउटपुट में साउंड एनर्जी या साउंड सिग्नल मिलता है. नाउ लेट्स रीड अबाउट द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ लाउड स्पीकर्स. आई हैव ऑलरेडी सेड इट इज़ ए काइंड ऑफ ट्रांसड्यूसर which converts electrical signals of audio frequency into sound waves of the same frequency. It is also called as output transducer or reverse transistor. A loudspeaker must be able to reproduce a wide range of audio frequencies, that is 20 hertz to 20 kilohertz. So its characteristics are as follows. First characteristic is efficiency. Efficiency is actually the degree of the useful work which is performed by any machine or any device. So here efficiency can be defined as the ratio of the output sound power to the input audio. Input mein hum kya dete hain, audio signal. And what is the output? Output is also sound, but here we have to calculate the efficiency. So we take the ratio of output and the input audio. Second characteristic is noise. We all know noise is a kind of disturbance. So this is the unwanted sound which is not present in the input signal, but it gets present on the output side of the loudspeaker, which becomes the noise. Sometimes the mechanical parts also vibrate at any frequency which cause the noise, right? So this is the unwanted sound. Here one thing is important to know, that is S upon N, which is called S by N ratio or signal to noise ratio. This ratio is defined as the signal output to the output of noise in the absence of signal. Third characteristic is frequency response. अब frequency response loudspeaker का कैसे है वो हमें पता लगेगा कि हमें input के comparatively output में मैग्नीट्यूड या फेज कैसा मिल रहा है, आपका लाउड स्पीकर कैसे रिस्पॉन्ड कर रहा है किसी तरह की इनपुट साउंड को, और क्या आपका लाउड स्पीकर जो आपने उसको इनपुट सिग्नल दिया है, इनपुट ऑडियो सिग्नल जो लाउड स्पीकर को मिला है, क्या वो आउटपुट पे उन्हीं रेंज को प्रोड्यूस कर पा रहा है या नहीं, ये सब हमें पता लगेगा फ्रॉम द फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स. Another characteristic is distortion. In this we have to check
द ऑल्टरेशन ऑफ द ओरिजिनल सिग्नल. ऑल्सो वी हैव टू डिटेक्ट द सिग्नल क्लिपिंग, whether we get the same signal at the output or we are not getting the same signal at the output. क्या हमें वही signal मिल रहा है जो हमने input में दिया था, या उसका कुछ part ख़राब हो गया है, it has been cut out. तो ये सब किसके अंदर आएगा, distortion के अंदर, and it is unwanted actually. तो technically we can say any change in the frequency, phase and amplitude of the output sound as compared to the input audio signal is called distortion. Next, let's read about directivity. Directivity से हमको ये पता लगता है कि जो sound है loud speaker की, कि वो कौन से direction में जा रही है, whether it is focusing the listener or not. So होना क्या चाहिए कि it should focus इंस्टेड कि वो सारी तरफ पूरे रूम में आवाज़ जो है लाउड स्पीकर अपनी ब्रॉडकास्ट करे, इट शुड बी डायरेक्टेड. नेक्स्ट इज इम्पीडेंस. इम्पीडेंस इज़ द ऑब्स्ट्रक्शन और इट इज़ द मेजर ऑफ द ऑपोजिशन ऑफ द इलेक्ट्रिक फ्लो व्हेन द वोल्टेज इज अप्लाइड टू इट एंड इट्स यूनिट इज ओम. Improper impedance matching can lead to excessive power use. It may lead to distortion and noise. Optimum power should be 50% of the total power when impedance is matched to that of speaker. Hence we can say impedance matching is a necessary characteristic to consider. Next characteristic is the power handling capacity. Now each and every microphone or any other device, or here we are talking about loudspeaker, each and every device has its own power handling capacity. They are having some limit to which they can handle the power. Power is indicated in watts now. So here loudspeaker can handle only some maximum power indications written on it also. So when it is designed, we should always consider the power. If the maximum power is given to the speaker, then it may damage the speaker. So we are not to given power more than the maximum. Now we will study about the moving coil cone type loudspeaker. Principle on which it works. Moving coil loudspeaker, it works on the interaction between a magnetic field and current in the same way as an AC motor works. तो ये जो loudspeaker होता है, ये कौन से प्रिंसिपल पे काम करता है, व्हेन देयर इज़ ए इंटरेक्शन बिटवीन दी मैग्नेटिक फील्ड और करंट, इन दोनों के बीच में जब इंटरेक्शन होगी, ठीक है, तो देयर विल बी सम एक्शन प्रोड्यूस्ड इन इट. क्या है वो देखते हैं. देयर इज़ ए कॉयल, इसमें एक वॉइस कॉयल नाम की कॉयल होती है जिसको हम मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं. जब भी आप इनपुट में ऑडियो करंट पास करवाओगे, ठीक है, तो देयर विल बी ए इंटरेक्शन होगी मैग्नेटिक फील्ड और करंट के बीच में. जैसे ही वो इंटरेक्शन होगी, उससे क्या होगा, फोर्स प्रोड्यूस होगा. देयर विल बी ए फोर्स जो कि इस कॉइल के ऊपर काम करेगी. और ये जो फोर्स प्रोड्यूस होती है वो प्रोपोर्शनल होती है ऑडियो करंट के, इनपुट करंट के. और यही फर्दर क्या करती है, देयर विल बी ए वाइब्रेटरी मोशन इन द कॉइल. और इससे क्या होता है, डायफ्राम जो है आपका वाइब्रेट करेगा और वो प्रेशर वेरिएशंस देगा हवा में. देयर विल बी वेरिएशंस इन द एयर और जिससे क्या होगा, साउंड वेव्स प्रोड्यूस होंगी. और ये जो फोर्स होती है,
ड्यू टू द इंटरेक्शन बिटवीन द करंट एंड द मैग्नेटिक फील्ड, इसको हम डिनोट कर सकते हैं एफ इज इक्वल टू बी एल आई, एफ इज इक्वल टू बी एल आई साइन अल्फा। एफ क्या है? फोर्स इन न्यूटन। बी इज द फ्लक्स डेंसिटी इन वेबर पर मीटर स्क्वायर, और टेस्ला, बी का यूनिट है टेस्ला, फ्लक्स डेंसिटी का यूनिट है टेस्ला। एल इज द लेंथ ऑफ द कॉयल वायर इन मीटर्स, आई इज द करंट इन एम्पियर। अल्फा ये एंगल होता है कॉयल और फील्ड के बीच में, नॉर्मली अल्फा क्या है 90 डिग्री, एंड हैंस एफ क्या बन जाएगा बी एल आई। चलिए अब इसकी कंस्ट्रक्शन भी देख लेते हैं, और यू कैन से दिस इज द डिज़ाइन डायग्राम ऑफ द मूविंग कॉयल कोन लाउड स्पीकर। इसमें देखिए जी, देर इज़ ए कॉयल जिसको नाम दिया गया है वॉइस कॉयल का, देर इज़ ए मूविंग वॉइस कॉयल विच इज़ वूंड ऑन ए कार्डबोर्ड, इसे एक कार्डबोर्ड पे जो है वूंड किया गया है। अब जो ऑडियो करंट है इट इज़ फेड टू द लाउड स्पीकर थ्रू द टू टर्मिनल्स, यहाँ से आप क्या दोगे इनपुट वोल्टेज सिग्नल, एंड द कॉयल इज़ प्लेस्ड इन द मैग्नेटिक फील्ड, इसको आपने मैग्नेटिक फील्ड में ऑलरेडी रखा हुआ है, एंड दिस मैग्नेट इज़ ए परमानेंट मैग्नेट। ये जो मैग्नेट शो किया गया है नॉर्थ पोल साउथ पोल, दिस इज़ ए परमानेंट मैग्नेट। नाउ सी द कॉयल जो है, दिस कॉयल इज़ अटैच्ड टू द कोनिकल डायाफ्राम, इस कॉयल को आपने कोनिकल डायाफ्राम, कोनिकल दिस इज़ ए कोन शेप, उसके साथ आपने अटैच कर दिया है, और वी हैव गिवन इट ए सर्कुलर शेप, यहाँ से स्ट्रेट लग रहा है बट इट हैज़ ए सर्कुलर शेप, बिकॉज सर्कुलर शेप से जो है एफिशिएंसी बेटर मिलेगी साउंड को। उसके बाद सी इलेक्ट्रिक लीड्स आर हेयर, सपोर्ट चेसेस, कोन सस्पेंशन, दिस दीज थिंग्स और दीज कनेक्शंस आर एक्चुअली टू सपोर्ट दी आउटर एरिया ऑफ द कोन, आउटर एरिया ऑफ द कोनिकल डायफ्राम और दिस लाउड स्पीकर। अब इसकी वर्किंग कैसे होगी? जब आप अपने लाउड स्पीकर को किसी स्टीरियो के साथ कनेक्ट करोगे तब जो इनपुट में इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स एंटर कर जाएंगे, एंड दिस विल एंटर थ्रू द स्पीकर केबल्स इन टू द कॉयल। अब ये कॉयल को क्या करेंगे, दिस विल टर्न द कॉयल इन टू ए टेम्प्ररी मैग्नेट और इलेक्ट्रोमैग्नेट। जैसे ही इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स एंटर करेंगे वो आपकी कॉयल को टेम्प्ररी मैग्नेट या इलेक्ट्रोमैग्नेट में कन्वर्ट कर देंगे, और इस तरह से जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करेगी देयर विल बी इलेक्ट्रिसिटी विच विल फ्लो बैक एंड फोर्थ इन द केबल्स। इससे क्या होगा, द इलेक्ट्रोमैग्नेट इट विल गेट अट्रैक्टेड, आपका जो इलेक्ट्रोमैग्नेट होगा वो अट्रैक्ट करेगा या रिपेल करेगा परमानेंट मैग्नेट को, एंड दिस विल मूव दी कॉयल बैक एंड फोर्थ अगेन, जिससे कॉयल विल बी मूविंग बैक एंड फॉरवर्ड, और उसमें क्या होगी यू कैन से पुश एंड पुल, इट विल पुल और पुश दी लाउड स्पीकर कोन, एंड हैंस एज ए रिजल्ट देर विल बी मूवमेंट इन दी एयर, देर विल बी वाइब्रेशंस इन दी एयर, एंड एट दी आउटपुट आपको क्या मिल जाएगा, देर विल बी ए साउंड वेव। स्टूडेंट्स लुक एट दिस डायग्राम ऑल्सो फॉर द मूविंग कॉयल लाउड स्पीकर, दिस शोज द साइड व्यू ऑफ द लाउड स्पीकर। सी परमानेंट मैग्नेट इज देयर, पोल पीसीज आर देयर, वॉइस कॉयल जिसको हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, डायाफ्राम, टर्मिनल्स ऑफ वॉइस कॉयल, प्रोटेक्टिव फ्रेम इज देयर, आउटर फ्रेम को प्रोटेक्टिव फ्रेम बोला गया है, पेपर कोन, स्प्रिंग शेल। सो
इसके पार्ट्स को डेप्थ में डिस्क्राइब किया है इस डायग्राम में. दिस शोज द डायग्राम ऑफ लाउड स्पीकर. सो लेट्स स्टडी अबाउट लाउड स्पीकर. एज वी ऑल हैव हर्ड अबाउट लाउड स्पीकर, लाउड स्पीकर इज एन इम्पॉर्टेंट डिवाइस प्रेजेंट इन एनी ऑडियो एंड वीडियो सिस्टम सच एज रेडियोज, टेलीविजन्स, पब्लिक एड्रेस सिस्टम्स. बाई डेफिनेशन वी कैन से ए लाउड स्पीकर इज एन इलेक्ट्रो एकॉस्टिक ट्रांसड्यूसर, अ डिवाइस विच कन्वर्ट्स एन इलेक्ट्रिकल ऑडियो सिग्नल इन टू ए कॉरेस्पॉन्डिंग साउंड और एकॉस्टिक सिग्नल. And this acoustic signal will be the original signal, and this is the required signal which we get after necessary amplification and signal processing. तो loudspeaker मेरे पास कौन सा device है जो के electrical input को एक output में convert करता है और वो output मिलती है हमको sound की form में. And this will be the original signal. And इसको क्या, as I have already discussed about the construction, working and of course the principle of the moving coil loudspeaker, in this portion construction को describe किया गया है. I have given you the notes on the construction of this loudspeaker, जिसको आप अपने purpose के लिए you can read it yourself also. ये ऑलरेडी डिस्क्राइब कर दिया गया है सब कुछ. एंड दिस इज़ कॉन्टीन्यूअर्ड पार्ट जिसमें बताया गया है मैग्नेट की जो मटेरियल यूज़ की गई है वो कौन सी मटेरियल है, एंड डायाफ्राम जो है किस चीज़ का बना हुआ है. स्पाइडर स्प्रिंग के बारे में बता दिया है जिसको मैंने भी ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है. एंड हाउ इट फंक्शंस, इसका वर्किंग जो है वो कैसे होती है, how it works, how the coil and the magnet gets interacted with each other and how the audio current is converted into sound waves. So all this portion contains the construction and the functioning of the moving coil loudspeaker. Hope it will help you a lot. Cone type speaker is also known as the direct radiating type speaker. Why it is named so? The whole paper in cone type loudspeaker, it acts as a diaphragm. और ये जो diaphragm होता है, this as a whole create pressure variations directly in the listener's area. So what it is doing, it is creating variations directly in the listener area. So it is also known as direct radiating type loudspeaker. चलिए अब इसकी कंस्ट्रक्शन भी देख लेते हैं. और यू कैन से दिस इज़ द डिज़ाइन डायग्राम ऑफ द मूविंग कॉयल कोन लाउड स्पीकर. इसमें देखिए जी, देयर इज़ ए कॉयल जिसको नाम दिया गया है वॉइस कॉयल का. देयर इज़ ए मूविंग वॉइस कॉयल विच इज़ वूंड ऑन ए कार्डबोर्ड. इसे एक कार्डबोर्ड पे जो है वूंड किया गया है. अब जो ऑडियो करंट है इट इज़ फेड टू द लाउड स्पीकर थ्रू द टू टर्मिनल्स. यहाँ से आप क्या दो, नेक्स्ट इज फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स. दिस लाउड स्पीकर इज रिस्ट्रिक्टेड टू द मिड फ्रीक्वेंसीज ओनली. फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स ड्रॉप्स एट लो एंड हाई ऑडियो फ्रीक्वेंसीज फॉर एनी लाउड स्पीकर. हाउएवर कंसीडर ए वूफर एंड ऑन द अदर साइड कंसीडर ए ट्वीटर. लाउड स्पीकर मीन्स दिस इज़ ए मैसिव लाउड स्पीकर एंड ट्विटर इज ए स्मॉल साइज स्पीकर. सो यू कैन योर सेल्फ अकॉर्डिंगली डिज़ाइन ए वूफर फॉर द लो फ्रिक्वेंसीज एंड ए स्मॉल साइज स्पीकर फॉर द हाई फ्रिक्वेंसीज. नाउ फॉर दिस काइंड ऑफ लाउड स्पीकर द फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स इज 30 to 10,000 hertz. दिस इज़ कॉन्टीन्यूअर्ड पार्ट जिसमें बताया गया है मैग्नेट की जो मटेरियल यूज़ की गई है वो कौन सी मटेरियल है,
एंड डायाफ्राम जो है किस चीज़ का बना हुआ है, स्पाइडर स्प्रिंग के बारे में बता दिया है जिसको मैंने भी ऑलरेडी डिस्कस कर कर लिया है एंड हाउ इट फंक्शंस, इसका वर्किंग जो है वो कैसे होती है, हाउ इट वर्क्स, हाउ द कॉयल एंड द मैग्नेट गेट्स इंटरेक्टेड विद ईच अदर एंड हाउ द ऑडियो करंट इज कन्वर्टेड इनटू साउंड वेव्स. सो ऑल दिस पोर्शन कंटेन. हॉर्न टाइप लाउडस्पीकर का प्रिंसिपल क्या है, कौन से प्रिंसिपल पे ये काम करता है? हॉर्न टाइप लाउडस्पीकर जो है इसमें एक मूविंग कॉयल है जिसको हम मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं, लेकिन इसमें एक डिफरेंस है एज कंपेयर टू दी मूविंग कॉयल लाउडस्पीकर जो हमने पहले पढ़ा है. इसमें आउटपुट में जो आपको पावर मिलेगी उसको आप डायरेक्टली ओपन स्पेस में नहीं रेडिएट करवा सकते. आपने अभी अभी इसकी पिक्चर देखी है लाउडस्पीकर की, तो इसमें क्या होता है, इसमें पावर सबसे पहले जो टेपर्ड एरिया है, ठीक है, देर इज़ ए टेपर्ड एरिया और फ्लैड एरिया ऑफ द स्पीकर, सबसे पहले उसमें जो वाइब्रेशंस है वो जाएंगी, उसके बाद ही जो वाइब्रेशंस है वो लिसनर एरिया में पहुंचेंगी. सो हम बोल सकते हैं कि जो साउंड पावर है वो डायरेक्टली एयर में नहीं जाती है, बट इनडायरेक्टली, इट गोज इनडायरेक्टली थ्रू द हॉर्न. इसीलिए ही हॉर्न टाइप लाउडस्पीकर को इनडायरेक्ट रेडिएटिंग लाउडस्पीकर भी बोलते हैं. ये जो हॉर्न होता है, दिस एक्ट्स लाइक एन एकॉस्टिक ट्रांसफॉर्मर, और इसी से ही जो है इम्पीडेंस मैचिंग, इट इज़ मच बेटर. सो इट रिजल्ट्स इन इंक्रीज्ड एफिशिएंसी एंड द एफिशिएंसी ऑफ दिस टाइप ऑफ लाउडस्पीकर इज़ अबाउट 30-50% अगेंस्ट द 5% एफिशिएंसी ऑफ कोन टाइप स्पीकर. नाउ लेट्स रीड अबाउट द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ लाउडस्पीकर्स. I have already said it is a kind of transducer which converts electrical signals of audio frequency into sound waves of the same frequency. It is also called as output transducer or reverse transducer. A loudspeaker must be able to reproduce a wide range of audio frequencies, that is 20 Hz to 20 kHz. So its characteristics are as follows. Now see the detail of construction. Already discussed about the throat, mouth. I have already told you about the air chamber, then the unit, right? And exponential horn speaker is the another name of horn speaker. Next topic is multi-way speaker system. So students, we have seen many types of loudspeaker, but a single loudspeaker cannot satisfy all our requirements.
अ सिंगल लाउड स्पीकर कैन नॉट हैव फ्लैट रिस्पॉन्स फॉर द होल ऑडियो फ्रिक्वेंसी रेंज फ्रॉम 16 Hz टू 20,000 Hz एंड ऑल्सो फॉर द प्रैक्टिकल हाईफाई रेंज अप टू 15 Hz राइट. इस सिंगल स्पीकर कैन नॉट प्रोड्यूस बोथ द सॉलिड बेस एंड नॉट इवन द क्रिस्प ट्रिबल. सो टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम द ऑडियो फ्रिक्वेंसी स्पेक्ट्रम इट इज़ डिवाइडेड इंटू टू कैटेगरीज एंड समटाइम्स थ्री पार्ट्स ऑल्सो. द फर्स्ट टू पार्ट्स आर फॉर द लो फ्रिक्वेंसी रेंज एंड द हाई फ्रिक्वेंसी रेंज. बट समटाइम्स वॉट हैपन्स वी रिक्वायर अ मिड रेंज ऑल्सो राइट. इन दैट केस those three parts will be for the low frequency, second is the mid frequency and third is the high frequency. So separate speakers are designed for each part so that speaker has to cover only a small range of frequency. The speakers which cover low frequencies from 16 Hz to 1000 Hz, those are known as woofers. And the speakers which cover higher audio frequencies are called tweeters. And many a time there is a third speaker also called swacker. And this is used for mid frequency range and the range is 500 to 5000 Hz. Right? So this is all about the multi-way speaker system. Thank you students.